अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं हैदर अली। एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। मेरे भाई इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा जो कबूतर मुंह खोल के सांस लेते हैं, चाहे कोई बच्चा चाहे कोई बड़ा कबूतर है, यानी कि वो दाना पानी तो ठीक पकड़ रहा है, लेकिन वो कहीं साइड पर बैठ के ना थोड़ा थोड़ा मुंह खोल के सांस ले रहा है। जैसे हम कबूतर को उड़ाते हैं तो मुंह खोलना शुरू कर देता है, इसी तरह की कोई सिचुएशन होती है, मुंह खोल के वो सांस लेता है और करीब जाए तो खरखर की आवाज़ भी आती है। तो उसका मेरा भाई मैं आपको एक इलाज बताता हूँ। अगर आपके किसी कबूतर को ये मसला हो तो मेरा भाई ये मेडिसिन इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह आपका कबूतर 100% ठीक हो जाएगा। तो मेरा भाई मेडिसिन मैं आपको दिखाता हूँ। ये मेडिसिन है जी, लिंकोसिन के नाम से ये कैप्सूल है, लिंकोमाइसिन। तो ये आपने मेरा भाई एक कैप्सूल ले लेना है, लिंकोमाइसिन। ये आप देख सकते हैं, ये इस कलर का होगा, ये 2 कलर का ये कैप्सूल होगा और ये इसका नाम है लिंकोमाइसिन। तो ये मेरा भाई आपने एक कैप्सूल ले लेना है और इस कैप्सूल के आपने 4 हिस्से कर लेने हैं। मतलब कि जिस कबूतर को ये मसला हो, जो कबूतर इस बीमारी में मुब्तला हो, उसको आपने मेरा भाई एक कैप्सूल 4 दिन तक देना है। एक कैप्सूल आपने 4 दिन तक ये देना है। इसको खोल लें, इसका थोड़ा थोड़ा पाउडर आपने 4 दिन तक इस्तेमाल करना है। इस कैप्सूल का पाउडर 4 दिन तक इस्तेमाल करवाना है आपने। तो ये देना अपने रात को टाइम है, ऊपर से आप ताज़ा पानी दे दें तो इंशाल्लाह कबूतर आपका बिल्कुल ठीक हो जाएगा। जो उसकी छाती में प्रॉब्लम होगी, सीने में प्रॉब्लम होगी, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी और वो मुंह बंद करके सांस लेना स्टार्ट कर देगा। तो इसके अलावा और भी मेडिसिन है, अगर ये आपको अवेलेबल ना हो, आपको ना मिले, तो मेरा भाई इसकी जगह आप टाइलोसिन इस्तेमाल कर सकते हैं। टाइलोसिन, जहाँ से जानवरों की दवाइयात मिलती हैं, वहाँ से ही आपको ना टाइलोसिन की वाइल मिल जाएगी। छोटा इंजेक्शन भी मिल सकता है, बड़ी वाइल भी मिल जाएगी, तो वो भी आप ले सकते हैं। अभी तो मेरे पास वो नहीं है, लेकिन मैं इसी वीडियो में उसकी तस्वीर भी आपको दिखा दूंगा, तो वो भी आप ले सकते हैं। तो उसको लगाने का तरीकाकार क्या है मेरा भाई, उसका अपने जो इंसुलिन की सिरिंज होती है 1 cc की, उसका आपने 1 पॉइंट लगाना है। 1 पॉइंट लगाना है, 2 से 3 दिन लगाएं। कबूतर की सीने में, चेस्ट में लगाना, अपने जो साइड पे गोश्त होता है ना, हड्डी की साइड पे जो गोश्त होता है, वहाँ पे आपने लगाना है सिर्फ 1 पॉइंट। तो वो 2 से 3 दिन लगाएं तो इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अगर वो नहीं करना चाहते तो मेरा भाई ये लिंकोसिन का कैप्सूल ले लें आप, लिंकोमाइसिन का। तो इससे भी इंशाल्लाह कबूतर आपका बिल्कुल ठीक हो जाएगा। जिस कबूतर को सांस लेने में प्रॉब्लम है, गले से खरखर की आवाज़ आ रही है, तो कबूतर आपका मेरा भाई बिल्कुल 100% बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो ये थी मेरा भाई वीडियो अगर पसंद आई है लाइक करें, शेयर करें और साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।